ये है ल्यूकेम वाटर। जी हाँ, ल्यूकेम वाटर का आज मतलब इतनी ज़बरदस्त रेमेडी लेके आई हूँ। इस सर्दी आपको बिल्कुल बीमारियों से छुटकारा मिला रहेगा, कोई बीमारी आपके पास भी नहीं आएगी। इसलिए वीडियो को बिना स्किप करे देखें अमेजिंग रिजल्ट के लिए। वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, पसंद आए, मेरे चैनल पर आपको कुछ भी अच्छा लगता है सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करें। सब्सक्राइब का रेड कलर का बटन पड़ा हुआ है तो उसे आपको क्या करना है, ग्रे कर देना है और आपके लिए बेल ऑन हो जाएगी। बेल को आपको हिट करके ऑल पे सेट कर दीजिए। ऑल पे आप सेट करेंगे तभी मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी, जिससे आपको वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरी रेमेडी आज इतनी ज़बरदस्त होगी, इस सर्दियाँ सभी को फ़ायदा उठाने का मौका मिलेगा। इसलिए फ्रेंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। शेयर करना बहुत ज़रूरी है, जिससे औरों को भी बेनिफिट मिल सके। और सबसे ज़्यादा खुश मैं होती हूँ कमेंट पढ़ने से। आपके कमेंट में आप बताइए कि फ्यूचर में किन टॉपिक से वीडियो देखना चाहते हैं। इससे मुझे मोटिवेशन भी मिलता है कि आप कमेंट कर रहे हैं, आप रिजल्ट भी शेयर कर रहे हैं कि रिजल्ट इतने अमेजिंग मिल रहे हैं वीडियोस के। अगर आप रेमेडी फॉलो कर लेंगे और रिजल्ट आके शेयर नहीं करेंगे, मुझे क्या पता लगेगा किस टॉपिक पे वीडियो बनानी है और इस वीडियो के मतलब रिजल्ट कैसे रहे। इसलिए शेयर जरूर करें रिजल्ट को। ज़्यादा देर ना करते वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। हेलो माय ब्यूटीफुल एंड वंडरफुल फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल टिपिकल हेल्थ। टिपिकल हेल्थ पे मैं आपका सह दिल से हाथ जोड़कर स्वागत करती हूँ। मोस्ट वार्म वेलकम टू माय चैनल टिपिकल हेल्थ। टिपिकल हेल्थ पे आपको सब तरह की रेमेडी देखने को मिलेगी, चाहे वो स्किन केयर हो, हेयर केयर हो या फिर हेल्थ केयर हो। अब टाइम वेस्ट ना करते वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। लेट्स गेट स्टार्टेड। जी हाँ, ये है ल्यूकेम वाटर यानी गुनगुना पानी। इसको मतलब इसका क्या यूज़ है रेमेडी में। इसको लेना है काली मिर्च और लौंग के साथ। कैसे लेना है आगे मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। काली मिर्च और लौंग का उपयोग अधिकतर भारतीय घरों में मसालों के रूप में किया ही जाता है। काली मिर्च और लौंग खाने का स्वाद तो बढ़ाते ही हैं, पोषक तत्व भी इसमें बहुत होते हैं। यही वजह है कि अधिकतर लोग खाने में काली मिर्च और लौंग का उपयोग करते हैं। वहीं कुछ लोग काली मिर्च और लौंग को चाय या काढ़े के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं। चाय में भी बहुत टेस्ट आता है। काली मिर्च और लौंग का पाउडर भी उपयोग में लाया जा सकता है। इससे काली मिर्च और लौंग के फायदे आपको एक साथ मिल जाएंगे। आप काली मिर्च और लौंग के पाउडर को गुनगुने पानी के साथ रात को ले सकते हैं। रात में गुनगुने पानी के साथ काली मिर्च का पाउडर बना लीजिए और लौंग का पाउडर बना लीजिए और मिक्स करके आधा चम्मच आपको ले लेना है। उसके बाद कुछ खाना पीना नहीं है। दवाइयों से आप दूर रहेंगे इस सर्दी। जी हाँ, चाहे आपकी एज कोई भी है। तो बच्चों को बीमारी से कैसे बचाना है, मतलब 10 साल के कम के बच्चे हैं तो उसको कितना देना है, ये मैं आपको डिटेल में आगे बताऊंगी। इसीलिए वीडियो पर बने रहिएगा। ये मतलब इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, सर्दी खांसी को दूर भगाता है। अगर आपको सर्दी खांसी हो भी जाती है ना, इसका कॉम्बिनेशन लेकर सो जाए, इम्यूनिटी आपकी इतनी बूस्ट हो जाएगी, सर्दी खांसी आपसे दूर रहेगी। बलगम वगैरह रात को मतलब आपको सर्दियों में हो जाता है, सोने में तकलीफ होती है रात के टाइम पे। बच्चों को भी बहुत ज़्यादा जुकाम रहता है सर्दियों में, जुकाम खांसी बहुत ज़्यादा होते हैं, ये दूर हो जाएंगे। बच्चों को आपको देना है ये 1/4 चम्मच। जी हाँ, गुनगुने पानी के साथ बच्चों को 1/4 चम्मच दे दीजिए या फिर शहद में मिलाकर भी चटा सकते हैं। गले की खराश आपकी दूर हो जाएगी। गला खराब है, खांसी जुकाम है, सब आपका बिल्कुल दूर हो जाएगा। खास याद रखें कि इसके बाद कुछ ना खाए पिए। मतलब ये दोनों चीज़ें इतना मैजिक करती हैं ना, इतना जादुई तरीके से काम करती हैं। अगर आपके फेफड़ों में बलगम है, बलगम की समस्या बहुत ज़्यादा रहती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, काली मिर्च और लौंग का पाउडर आपके लिए इतना ज़बरदस्त बेनिफिट देगा। काली मिर्च और लौंग की तासीर गर्म होती है, ऐसे में फेफड़ों में जमा बलगम को साफ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। अगर आपको खांसी के साथ साथ बलगम भी आता है तो ये भी आपको मतलब फेफड़ों को डिटॉक्स करता है। गुनगुने पानी में काली मिर्च का पाउडर और लौंग का पाउडर मिलाकर आप ऐसे भी पी सकते हैं या बच्चों को भी ऐसे दे सकते हैं। अगर आपको आई कोलेस्ट्रॉल जैसे एमएस से जैसे निशान हो गए, इसे आई कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। आई कोलेस्ट्रॉल के निशान बहुत ज़्यादा ख़राब करते हैं, हमारी खूबसूरती ख़राब होती है और आइज़ में जाने का भी इसका डर रहता है। 100K व्यूज़ में हाल ही में 2 दिन हुए हैं मेरे, कंप्लीट हुए हैं। इस वीडियो पर इतनी अमेजिंग सफलता मिली है, अमेजिंग रिजल्ट भी मिले हैं। मैंने हमेशा टाइम टाइम पे आपके साथ शेयर भी किए हैं। जरूर चेकआउट कीजिएगा। ऊपर मैं आई बटन में इस वीडियो का लिंक दे रही हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दी हैं प्रोडक्ट के भी और प्लेलिस्ट भी दे दी है वीडियोस की, इसलिए चेकआउट करना बिल्कुल ना भूलें। अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलेंगे। फ्री रेडिकल से बचाती है। काली मिर्च और लौंग में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट और शरीर को ये फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान से बचाती है। दरअसल फ्री रेडिकल शरीर की कोशिकाओं को नुकसान पहुंचा सकते हैं, जिससे हृदय रोग, कैंसर जैसी बीमारियों का होने का खतरा रहता है। आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है एकदम से। आपको मतलब बीमारी से बचे रहना है। अगर आप ये चीज़ें लेते रहेंगे तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इम्यूनिटी आपकी बूस्ट रहेगी। दवाइयाँ आप खाते रहते, दवाइयों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बच्चों को भी दीजिए, जैसे मैंने आपको बताया है उतनी क्वांटिटी आपको देनी है। 1/4 चम्मच बच्चों को दें। बच्चों को गुनगुने पानी में मिक्स करके भी दे सकते हैं या शहद के साथ भी दे सकते हैं। बीमारियों से आप
लंबे टाइम तक बचे रहेंगे। डाइजेशन को इम्प्रूव करती है। काली मिर्च और लौंग में फाइबर समेत कई अन्य मिनरल्स होते हैं। ये विटामिन्स मिनरल्स पाचन को यानी डाइजेशन को अच्छा करते हैं, डाइजेशन सिस्टम को अच्छा करते हैं। अगर आपका डाइजेशन खराब रहता है, रात को सोते समय काली मिर्च और लौंग का पाउडर ले लें। इससे आपको भोजन को पचाने में मदद मिलेगी। सुबह आपका पेट इतना साफ़ हो जाएगा, कॉन्स्टिपेशन या कब्ज की समस्या रहती है ये आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इतने अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलेंगे। बच्चों को भी बहुत फ़ायदा होगा। पेट में दर्द रहता है वो भी समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी। ऑयली फूड से आपको हमेशा दूर रहना है। ऑयली फूड का सेवन बिल्कुल ना करें। जी हाँ, कभी कभार ले लिया, चलो बच्चों ने खा लिया एक आध महीने में तो कोई बात नहीं है। अगर आपके बच्चे की आंखों पर चश्मा है या आपकी आंखों पर भी चश्मा है, ऊपर मैं आई बटन में लिंक दे रही हूँ, उसके भी अमेजिंग रिजल्ट मिले हैं। मैंने खुद ट्राई की हैं, ट्राई एंड टेस्टेड रेमेडीज़ आपके लिए लेके आती हूँ। मतलब आप कंटिन्यू फॉलो करेंगे ना, आपका नंबर कम भी हो जाएगा। थोड़ा सा नंबर है तो हट भी सकता है। नंबर कम होना भी बहुत बड़ी बात है। नंबर कम हुआ भी है, मैंने आपके साथ हमेशा शेयर भी किया है। अगर आपको स्किन की भी कोई भी प्रॉब्लम है, स्किन पे रैशेज़ आ गए हैं, एक्ने की प्रॉब्लम है, ब्लैकेट्स की है, या फिर स्कार्स हो गए हैं, रिंकल्स फाइनल्स की समस्या है, ऊपर मैं आई बटन में इसका भी लिंक दे रही हूँ। इसके भी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। ट्राई ज़रूर किया कीजिए, आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो। हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, यानी बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, कंघी में ऐसे भर भर के आते हैं, या आपको स्कैल्प के ऊपर खारिश रहती है, इचीनेस रहती है, मतलब डैंड्रफ भी बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो ऊपर मैं आई बटन में इसका भी लिंक दे रही हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सभी वीडियोस के लिंक दे दिए हैं। प्रोडक्ट भी मैं जो खुद यूज़ करती हूँ ना, उन्हीं के लिंक देती हूँ। इसलिए चेकआउट करने में बिल्कुल भी हेजिटेट ना करें। ये ना करें कि हाँ अभी मैम कौन सी लिंक देती हैं। जी हाँ, वही लिंक दूँ जो मैं खुद यूज़ करती हूँ। ये पाउडर आपका डाइजेशन अच्छा करता है, मेटाबॉलिज्म को स्ट्रॉन्ग करता है, जिससे वेट लॉस भी आपका तेज़ी से होगा। वेट लॉस की समस्या आपकी, मतलब वेट आपका कम नहीं होता है, बहुत आपका मतलब आराम मिलेगा इन रेमेडी से। और आपका पेट साफ़ नहीं होता है, कॉन्स्टिपेशन रहती है, वो भी समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी। ये इतना अमेजिंग पाउडर है। इसको बनाना कैसे है मैं आपको ये बताऊंगी। दोनों पाउडर को मतलब दोनों को अलग अलग पीस लीजिए, अलग अलग स्टोर करें। अलग अलग स्टोर करेंगे तो अच्छा रहेगा। जब भी आपको यूज़ और मिक्स करके ले लीजिए ल्यूकम वाटर के साथ। जी हाँ, बच्चों को चौथाई चम्मच, आप जो बड़े हैं उनको आधा चम्मच। पानी मिक्स करके भी ले सकते हैं या वैसे भी ले सकते हैं, या फिर शहद के साथ मिक्स करके बच्चों को दे दीजिए। जी हाँ, चौथाई चम्मच आधा गिलास ल्यूकम वाटर में मिला लीजिए गुनगुने पानी में, और ऊपर से 1 चम्मच शहद डाल लीजिए। इस सर्दी आपको बीमारी से छुटकारा मिलेगा। आप सर्दी खांसी पेट की प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, लंग्स में इन्फेक्शन रहता है, लंग्स भी आपके इतने स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, हैरान हो जाने वाले हैं रिजल्ट देखकर। लंग्स भी एकदम क्लीन कर देगी ये रेमेडी। ये थी आज की सर्दियों की मिराकल रेमेडी। इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। रिजल्ट भी मेरे साथ जरूर शेयर करें। वीडियो थोड़ी सी पसंद आई हो या हेल्पफुल लगी हो, मेरे चैनल पर कुछ भी अच्छा लगा सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करें। कमेंट करके मेरे साथ टॉपिक भी जरूर शेयर करें और रिजल्ट भी जरूर शेयर करें। इससे मुझे बहुत अच्छा लगता है, मेरा मोटिवेशन अप होता है, मतलब और भी अच्छी अच्छी रेमेडी लाने का और भी हार्ड वर्क करना वीडियोस के लिए। ये पूरी वीडियो देख ली, सब्सक्राइब और लाइक करना भूल गए हैं। सब्सक्राइब और लाइक करने बिना बिल्कुल मत जाइए। मिलती हूँ नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में, नेक्स्ट वंडरफुल रेमेडी के साथ। टिल देन बाय बाय, लव।